राजधानी रे कोरेक्स निशा पछरे युवपीढ़ी कोरियर माध्यम घरे घरे पहुंचुची मारात्मक सिरप। गतकाली स्वतंत्र सूचना आधार रे एसटीएफ एवं ड्रग स्क्वाड मिलित भाव में फुलनखरा रे थिबा वीआर लॉजिस्टिक्स उपरे रेड करथिला। रेड बेले सेठारु प्राय 27,000 बोतल कप सिरप जबत करा जायछि। एने मामला रुजु करा जाय तदंत जारी रहिछि। तबे या पूर्वरु 1 अगस्त 2025 रे फुलनखरा एवं मंचेश्वर सह भुवनेश्वर विभिन्न स्थान कोटी टंकारु अधिक कप सिरप जबत होइथिला। गतकाली बरगढ़ मध्य एपरी जबत घटना सम्मुख को आसीछि। एसटीएफ एसपी रवि शतपथींकर कहवा अनुसार यार चेर हिमाचल आरंभ करी अहमदाबाद एवं बेंगालुरु पर्यंत थिबा बेले ओडिशा को यार लिंक बढ़ी। ए केस रे मध्य अहमदाबाद लिंक थिबा सूचना रही। जो माने एथिरे जड़ित सेमानक विरोध रे कठोर कार्यानुष्ठान नियाजिबो। पूर्व केस आधार रे एसटीएफ एही रैकेट उपरे नजर रखिथिला। विभिन्न रूट को टार्गेट करी चलीछि तदंत। आगामी दिन में एही निशा को रोकिबा पई नुआ एसओपी अणा जिबा सहित कड़ा पदक्षेप नियाजिबो। काली वीआरएल लॉजिस्टिक फुलनखरा रेड करथिलु। सेथिरे टोटल आमे 27,000 कोरेक्स जब्त करिछु। ए संगे गोटे केस है। ठीक गत वर्ष 17/25 रे गोटे कोटी टका पाखे हम ड्रग जो कपसर से मंचेश्वर और भुवनेश्वर जब्त कराइला। गतकाली बड़गढ़ में कपसर जब्त कराइला। ये जो कपसरटा हूँ गोटे निशार सब्स्टिट्यूटा तार चेर माड़ी आपंकर हिमाचल ओडिशा प्लस अहमदाबाद बेंगलोर एपर्यंत। तेणु गत थर जो केस होता आम से ट्राक रखीचु और से जो जो रूट आसला से लोक अरेस्ट कराई और केस तदन चलती। ए केस जनाऊँगी ए केसटा आसी अहमदाबाद से कौ रूट्रे आसी कौ लोक इनवल्व अच्छे तदन चलती विरुद्ध में दृढ़ कार्यानुष्ठान ग्रहण कर।